तो कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड्स, क्या आपको अलग अलग आवाज़ हॉर्न बहुत ही पसंद है? इसके लिए आपको अलग अलग चीज़ खरीदना पड़ता है, जैसे कोई हॉर्न या कोई सीडी, बहुत चीज़ खरीदना पड़ता है। तो आपको ये मुश्किल अब नहीं होगा, क्योंकि मैं ऐसे एंड्रॉयड ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ जिस एक ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा और सारे के सारे प्रिय हॉर्न आपको मिल जाएगा। बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए देखते हैं। मैं सुल्तान और आप देख रहे हैं एंड्रॉयड सुल्तान। तो पहले हम आते हैं प्ले स्टोर में। यहाँ आके सर्च करना पड़ेगा एआर हॉर्न। तो सर्च करने के बाद ऐसा बहुत सारे ऐप आ जाएगा। ये जो सबसे ऊपर है इसको आप देख सकते हैं, ऐसे इंटरफेस है। इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद मैं एक चीज़ पहले ही बता दूँ, अगर आप हेडफोन या ईयरफोन पहना हुआ है तो उसको अभी निकाल दे। मैं फिर बता रहा हूँ, आप ईयरफोन पहना हुआ है तो उसको निकाल दे। तो मैं शुरू करने जा रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया बढ़िया ऐप है। बहुत ही साउंड क्वालिटी अच्छा है। ये गाड़ी का हॉर्न हुआ, ये छुट्टी का अलार्म हुआ, सीढ़ी का हुआ। बहुत ही बढ़िया ऐप है ना। इसको देखने में बहुत ही मज़ा आता है, सुनने में भी बहुत मज़ा आता है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना। कौन सी हॉर्न आपको ज़्यादा पसंद है कमेंट में बताने में मत भूलना। और ऐसे वीडियो आगे और भी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और सबसे पहले पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना मत भूलना।